1v1 होना जाना। अबे हट भैंचोद 1v1 भैंचोद जो आजकल ये की बंदा जो 1v1 से भैंचोद क्या था उसका रियलिटी भाई तू बोल दे भाई इसका रियलिटी तू बोल दे। अरे यार भैंचोद भाई एक ही चीज लेके भेड़ का लोड़ा समझ रहे हो। गाइस मैं ऑफ कर बाय बाय। मैं तुम लोग अगर बोलोगे सिविलाइज चल तू ऑफ कर माधव तू कर। आज तुम हेडफोन लगा लो। आज एक ये ट्रेलर है भाई पिक्चर अभी बाकी एक चोद दूंगा भाई। नहीं मेरा तबीयत खराब है भाई मेरा। टॉक्सिक बोल रहा है वो रात को पेल के आया तो सो रहा है तो क्या